तो आज से मैं तुम सभी लोगों को बताऊंगा हमारे वन पीस एनिमे की टॉप क्रेजीएस्ट थ्योरी, जो कि सच भी हो सकती है या फिर फेक, जो कि आगे चलकर जिनके बारे में हम सभी लोगों को फ्यूचर में ही पता चलेगा। तो पहली थ्योरी है टाइम ट्रेवलिंग इन दी ऑर्डर टू ट्रेन, जिसमें अपने कुछ कैरेक्टर एक टाइम ट्रेवलिंग ट्रेन का यूज करके अपने फ्यूचर और अपने पास्ट में जा सकते हैं, जो कि वैसे हम सभी लोग ये वाला कॉन्सेप्ट वन पीस में पहले ही देख चुके हैं टोकी के डेविल फ्रूट के द्वारा, जो कि उसका डेविल फ्रूट यानी कि टोकी टोकी नोमी उसे ये एबिलिटी देता है कि वह अपने आप को या फिर किसी को भी फ्यूचर में भेज सकती है। बट इस वाले डेविल फ्रूट का एक लॉस बैक भी था कि इसका यूजर अपने आप को या फिर किसी को भी पास्ट में नहीं भेज सकता है। तो व्हाट इफ क्या होगी वन पीस के अंदर हम सभी लोगों को टाइम ट्रेवलिंग ट्रेन का भी कॉन्सेप्ट देखने को मिले, जो कि हमारे कुछ कैरेक्टर्स को फ्यूचर के साथ साथ उनके पास्ट में भी ले जा सके, और या फिर उससे भी ज्यादा वो सभी एंशिएंट टाइम में जा सके और देख सके कि उस समय पे क्या हुआ था। कि वर्ल्ड गवर्नमेंट एंशिएंट टाइम और उसकी हिस्ट्री के बारे में किसी को भी और क्यों नहीं जानने देना चाहते कि उन्होंने उस समय पे ऐसा क्या काला कांड किया था कि उनके बारे में किसी को भी पता न चले। तो फिर ये वाली थ्योरी तुम सभी लोगों को अच्छी या फिर ठीक